तो मैं भी आपको बोल रहा था पान के रस में शहद मिलाकर उसे चाट लें, इससे भी खांसी समाप्त होती है। छिलके सहित अखरोट को, उपला जानते हैं आप? उपला जानते हैं? कंडा भी बोलते हैं इसको कहीं कहीं। कंडे पर अखरोट को छिलके के सहित आग में आप भून लें, फिर उसे पीसें, वो राख टाइप की बन जाए, लगभग 4-5 ग्राम वो भस्म बन जाएगी, और उसको फिर शहद में डाल लें। जबरदस्त 100% परफेक्ट उपाय, और आप कभी किए भी नहीं होंगे। ये लिख लो, मैं लिखने के लिए बोल रहा हूं तो बहुत बजने की बात है। 2 अखरोट लीजिए, 2 उपला जलाइए, उसके ऊपर छोड़ दीजिए, बिल्कुल वो राख हो जाएगा। राख उसकी भस्म बन जाएगी। उस भस्म को शहद में मिला करके चाट लीजिए, और इस खांसी को हमेशा हमेशा के लिए भगा दीजिए। यह आसपास नहीं रहेगी। अखरोट मिलता है बाजार में। हाँ, इसमें शर्त यह है कि उसको कंडे पर जलाना है, उसको, वो राख बन जाएगा बिल्कुल। एक कपड़ा उसके ऊपर लपेट दें, भींगा कपड़ा लपेट दें, और राख उसी में रह जाएगी कपड़े में, अखरोट की राख, छिलका सहित, सूखा अखरोट। जब उसकी राख बन जाए तो उसको शहद में उसको मिला लें, उंगली से उसको मिला लें और उसको चाट लें। खांसी और खांसी के पापा जी दोनों के दोनों समाप्त हो जाएंगे, रहेगी नहीं खांसी।